अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हाँ तुहाडा मेज़बान राज़िक शाह ते तुसां देख रहे हो राज़िक टीवी पाकिस्तान। तो दोस्तों तो गुजारिश है जिन्हें दोस्त आज तक साढ़े चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर दें, घंटी भी दबा दें ताकि हर नवी वीडियो आने वाली आप तक आसानी पहुँचती रहे। दोस्तों अस तुहानू मदरसे मंडी दी पट्ठा दिखाने लगे हैं। कितने पट्ठा भाई लैके आए? 17 पट्ठा ते दूधियां चौगियां के खीरियां? खीरियां ते दूधियां। अच्छा ते तुसी चेक कराओगे तो इन्हां दा रेट के मंगदे ने? रेट ते मंगा नु ते 5 मांग ले। अच्छा ते नहीं फाइनल रेट दसना? 22 दे दे। 22 दे दे। हां अब इन्हां दी पट्ठा चेक कर लो माशाल्लाह 22,000 रुपए मोल कर रहे हैं। बेहतरीन पट्ठा ने कबड़ा पट्ठा कितने ने? विच फलियां ही इनके कबड़ा है बिल्कुल। अच्छा कबड़ा के ने? कबड़ा चेक करा दे सामने। हां बिल्कुल केड़ियां कबड़ा दिखा तो नंबर ना दा स्क्रीन पे शो हो रही है। जिस भाई ने पट्ठा चाह दिया भाई के नंबर पे राब्ता कर सकते हैं। नंबर अपना एक दफा दस देना। नंबर को वो भाई को है वो नंबर तू नहीं दस सकते? नंबर मेरी यार नंबर ये तो पट्ठा दिखा नंबर बाद कोशिश कर ये कबड़ा है भाई। है देखो माशाल्लाह चड्डी भी लाइक लोती तुसी चेक कर सकते हैं। देखो माशाल्लाह चड्डी भी फुल लाइक लोती है माशाल्लाह। एक अपने कितने एक महीना दिख रहा है पे 3-4 महीने दिख रहा है 3 महीना तीन महीने कितनी है भाई कबड़ा पट्टा है कितने इन्ना बेच? 7 पट्टा कबड़ा है भाई तो दूसरी यानी कि ठलियां क्रास होने आ गया माशाल्लाह। ये पट्टा कबड़ा कह रहे हैं माशाल्लाह बेहतरीन पट्टा है भाई। मदरसे मंडी दे नकौड़े वाले चक्के सिंगल ने पट्टा ने तो जिस दोस्त ने चाह जो इन्होंने रात पे कर सकते हैं माशाल्लाह। भाई तुझे अपना नंबर तो दसो एक दफा। मदरसा दस एक दफा और दस दो ज्यादा देने नंबर व्हाट्सएप नंबर दवा जो चलता भी हो के दूसरा नंबर है दूसरा चलता 100 दूसरा दस दो माशाल्लाह। बेहतरीन पट्टा है भाई का नंबर तो उन्होंने स्क्रीन पर चल रही है कि भाई ने तुम रब्ता कर सकते। अगर तुमको एक एक चाहिए तो एक भी भाई तुम्हें दिखा दे सी। अगर कोई कट्ठियां खरीदना चाहे तो कट्ठियां भी दस दे तो बिल्कुल प्यार मोहब्बत भी तुम्हारे कर दे से 5। हाँ लिखी गई 0-5 74 7-4-74 हो गया। 74 ठीक हो गई। 0-3 5 7 ये भाई का जाए तो नंबर है इस नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। नंबर तो स्क्रीन पर मिल गया तो माशाल्लाह इन्होंने को खूबसूरत पट्ठा ने मक्की तीन मदरसे मंडी के पट्ठा ने तुम चेक कर सकते हैं। तो आज रेट दस ना मुनासिब दिया करते यार 20,000 पुट्ठा लोकां को तो 5 यानी कि 20,000 फाइनल है। यानी कि तुम इन्होंने रब्ता कर सकते मजीद एक बार घाटा बात कर लेते यानी कि प्यार मोहब्बत मजीद कर दे सकते दोस्तों। जिन्होंने भी चाहिए उन्होंने भाई का नंबर स्क्रीन पर शो हो रहा है कि इन्होंने रब्ता कर सकते हैं माशाल्लाह। बेहतरीन पट्टा में 7 पट्टा यानी कि गब्बन में गबड़ान पे क्रास होने बाकी जो पट्टा है ना वो भी यानी कि कहते हैं 3-4 महीने तक वो भी क्रास हो जाते हैं। जिस अगर कोई कट्ठियां पट्टा खरीदना चाहे तो भाई ने रब्ता कर देंगे। अगर कोई एक पार्ट खरीदना चाहे तो इतना रब्ता कर देंगे माशाल्लाह। बेहतरीन है पट्टा माशाल्लाह। ये देखो पट्ठा बेहतरीन पट्ठा नकौड़े वाले हैं देखो माशाल्लाह चेक कर सकते हैं। तो मोल भी बिल्कुल इन्हों का मुनासिब किया इन्हें 20,000 रुपये को मोल कोई नहीं बच्चे अपना पट्ठा भी 7 कह रहे हैं। इन्हों का मोल ज्यादा नहीं है मोल इन्हों का मुनासिब है पिया। तो नंबर इन्हों का स्क्रीन पर चल रही है जिस दोस्त को चाहिए पट्ठा इन्होंने रब्ता कर सकते माशाल्लाह। बेहतरीन नकौड़ा लिए पट्टे तुम चेक कर सकते रंग भी प्योर मक्खी चीने रंग ने चपटे सिंगे पे माशाल्लाह। ये देखो तो कान भी लंबे कन्ना तुम लैंथ चेक कर सकते माशाल्लाह। बेहतरीन पे जिस दोस्त को चाहिए तो इन्होंने रब्ता कर देंगे तकरीबन इन्होंने को 15 पट्ठा ने माशाल्लाह। बेहतरीन ने पे तो दोस्तों असं तुम मदरसे मंडी का विजिट करा लगे हैं दोस्तों। जिन्हें दोस्त आज साढ़े चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर देना घंटी नहीं दबा देता कि हर वीडियो आने वाली आप तक आसानी पहुँचती रहे माशाल्लाह। तुम होर पट्ठा भी दिखा दे बेहतरीन पट्ठे पे माशाल्लाह तुम चेक कर सकते हैं। ये भी भाई को पे तकरीबन हैं पे 5 to 6 महीना दिया ने पे 5-6 महीने की उम्र है पई। तो माशाल्लाह मक्खी कितने मदरसे मंडी दी पट्ठे पे इस भाई का वाले नंबर भी मिल जाते इन्हों का राइट भी इन्होंने को पूछ लेने तो जरा ना तुम दस यानी कि राइट कर रहे हैं तो इन्हों की उम्र तो तुम दस 6-7 महीने पे तो माशाल्लाह बेहतरीन पे सोहने जानवर ने बेहतरीन माशाल्लाह चेक कर सकते हैं दोस्तों। मोहम्मद फयाज ये पट्ठा ने कितने पट्ठा लेके आए हैं? मैं 10 ले आया थी 4 बैग की 6 रह जिनके 4 सेल कर 6 रह गई हैं।
ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕੀ ਰੇਟ ਮੰਗਣਾ 6 ਦਾ 6 ਦਾ 16000 16000 ਪੁੱਠਾ ਤੇ ਨੰਬਰ ਆਪਣਾ ਦਾ 0305 0305 88 28 704 88 28 704 704 दोस्तों नंबर ना स्क्रीन ते चार बजे जिस भाई ने भी पट्ठा चाहिए ने माशाल्लाह से चेक करा देने ते जिस भाई ने पट्ठा चाहिए ने ते नंबर ते राब्ता कर देंगे ने माशाल्लाह बेहतरीन मक्खी चीज़ें पट्ठा पे ते माशाल्लाह सोहने खूबसूरत पट्ठा पे यानी कि इना दा हुसन दा मोल ले पिया माशाल्लाह तुम चाहे मैं बताउड़े वाले पे बेहतरीन पट्ठा ते नंबर भी भाई दस दिता तुम ने राब्ता कर देंगे ने दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना और शेयर करना कमेंट जरूर करना कि रेट कैसे लगे ने।